एक घने जंगल में मिट्टू नाम का एक समझदार तोता रहता था। उसके हरे चमकीले पंख और मीठी आवाज सबको बहुत पसंद थी। एक दिन जंगल में तेज तूफान आया, जिससे कई छोटे छोटे जानवर अपने घरों से गिर गए। मिट्टू ने तुरंत उड़कर सबको आवाज दी और अपने दोस्तों के साथ मिलकर उन जानवरों को सुरक्षित जगह पर पहुंचाया। उसकी तेज उड़ान और ऊंची चीख ने कई जानवरों को खतरे से बचा लिया। शाम होते ही सारे जानवर मिट्टू के पास आए और उसका धन्यवाद किया। मिट्टू मुस्कुराकर बोला, दोस्ती में धन्यवाद नहीं, साथ जरूरी होता है।